छत्तीसगढ़िया के बोली आज तोला मैं फिकाऊं लग गई रे, ज्यादा नाटक मत कर रहे। मैं दे दूं, मोला धन दिखाता है। हाँ अबे अपन आवाज में नहीं लगे रे भाई। बोला नहीं चल कटा क्या आज नहीं जाता, आज उठा लगा क्या पूरा का थक गए रे कुंदा। खंती कोड़ते था तो दंदारी क्यों की थे कैसे। हाँ हाँ ये जाते गाड़ी छोड़ के कोई पता नहीं है। आज चल दी ज्यादा काम है 500। अच्छा है आओ ऊपर ज्यादा ले तू टेम्पू होकर बड़े के लिखे ना भैया 1000 ही थे होकर होकर एकर कट्टा 500 ओकर ओकरो 500 ज्यादा वाला चल बा एके आथे। कोई पता नहीं 4 5 10 एक शुरू से अब भाई चालू तक से चलत से पूरा लास्ट तक बीच में चेंज। छत्तीसगढ़िया क्या पावर बेटा तोला मैं बताऊं। कहाँ लेके आऊं किसे तो मोर गाड़ी तो घाम में खड़ेगा मोर केटिया में।